चलिए आज के वीडियो में कवर करते हैं। बच्चों के लिए आज का वीडियो होगा। वीडियो क्या है, सर्दी जुकाम खांसी के लिए मैं वीडियो लेके आया हूं, जो अभी चल रहा है बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी। तो आज का वीडियो में तीन तीन से पाँच छः साल के बच्चों के लिए कवर करेंगे। तो सबसे पहले क्या काम करना है सर्दी जुकाम के लिए, सिना रेस्ट कोल्ड सस्पेंशन लीजिए, जो स्क्रीन पे दिख रहा है आपको। सिना रेस्ट कोल्ड जो इसका डोज रहेगा सुबह दोपहर शाम 5 ml। इसके बाद क्या करना है, खांसी के लिए लीजिए कोडी स्टार सिरप। तो इसको भी डोज यही होगा, सुबह दोपहर शाम के लिए 5 ml। 5 से 6 ml भी ले सकते हैं। अगर बच्चा 6 वर्ष का है तो 6 ml ले सकते हैं, यानी जितने वर्ष का बच्चा है उतने ml दवाई लीजिए। फिर इसके बाद अगला सिरप पे कवर करते हैं। अपन ने सिनारेस्ट ले लिया है, कोडी स्टार खांसी के लिए ले लिया है। आप एंटीबायोटिक एक और लीजिए। होगा गुडसेफ सिरप, इसको भी 5 ml लीजिए सुबह शाम। तो इस मेरे बताए हुए ट्रीटमेंट से आपके बच्चे की सर्दी जुकाम खांसी ज़रूर ही ठीक होगी। इसके बाद अगले वीडियो में कवर करेंगे, लेकिन अब मेरे बताई हुई दवाई से ट्रीटमेंट ना करें, क्योंकि कुछ हानिकारक हो सकता है, डोज भी आप बिगाड़ सकते हो। इसलिए डॉक्टर से कंसल्टेशन करने की ज़रूरत ज़रूर है। डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। फिर इसके बाद आप मेरे बताए हुए ट्रीटमेंट से ज़रूर ठीक होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।